अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी बहनों, क्या हाल है। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। एंड जो न्यू सब्सक्राइबर हैं उनको वेलकम टू आवर चैनल माहूर दिल्ली किचन। जी, आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ चिकन ब्रोस्ट की रेसिपी। उम्मीद है कि आप लोगों को पसंद आएगी। अब हम चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। 1 kg चिकन लेग पीस। अच्छा, इसके अंदर जो है हमने कट लगा लेना है। ये मैंने स्पीड थोड़ी वीडियो की क्लिप की बढ़ा दी है। तो बस इसमें सिंपल सा काम ये है कि इसको हर जगह से इसके अंदर कट लगाना है कि कोई भी जगह खाली ना रहे। जहाँ जहाँ जिसको महसूस हो कट लगाना है वहाँ लगा सकता है। हमने सारी जो चिकन है उस पर कट पहले से लगा लिया था, एक आप लोगों को दिखाने के लिए रख दी थी। अब ये वेनेगर है। वेनेगर मैंने लिया है हाफ कप पूरा। अच्छी तरह इसको मैं मिक्स कर दूँगी वेनेगर को। ठीक है, अच्छी तरह मिक्स करने के बाद इसको मैं रख दूँगी अब साइड पे। अब इसके अंदर मैं ऐड करूँगी जिंजर गार्लिक पेस्ट और 2 टेबल स्पून हरी मिर्चें पिसी हुई। ठीक है, मैंने इसको पीसी हुई हरी मिर्चें इसके अंदर शामिल करी। अब मैं इसको चूल्हे पे रखूँगी और इसके अंदर 1 कप वाटर ऐड करूँगी। वाटर ऐड करने के बाद इसको मैं स्टीम करने रख दूँगी। मैं सबको मिक्स करके ढक्कन ढक के स्टीम के लिए रख दूँगी। ये मेरी चिकन स्टीम हो गई। अच्छा, अब जिसका पानी जो बचेगा ना वो अलग कर देना है, ये रस का पानी। ठीक है, फिर ये मैदा, कॉर्नफ्लोर, सोया सॉस, एग, काली मिर्चें और चुटकी, मोटी चुटकी उसकी फूड कलर की। अब मैं इन सब का एक अलग से बैटर बनाऊंगी। आप आगे देखिएगा। अब मैं बैटर बनाने जा रही हूँ और मैंने ये बैटर बना लिया है। ठीक है, मैंने इसके अंदर ऐड करा मैदा 1 हाफ कप, कॉर्नफ्लोर ऐड करा एंड 1 बाय 1 मैं सारी चीज़ें ऐड करती रहूँगी। अच्छा, आप लोगों ने बताया नहीं आप लोगों को हमारी रेसिपी कैसी लगी विंटर की। रिस्पांस माशाल्लाह से बहुत अच्छा था। और भी अच्छा होता तो ज़्यादा खुशी होती, लेकिन अभी शुरुआत में जितना भी था वो बहुत अच्छा रिस्पांस था। बहुत अच्छा लगा हमें सब देख कर। और हम आगे भी इंशाल्लाह रेसिपी बनाते रहेंगे। थोड़ी सी लेट हो गए थे, कुछ बच्चों के पेपर हो गए थे बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड, तो जब भी थोड़ी रेसिपीज़ लेट हो गई हैं। अच्छा जी, ये जो है मैंने इसके अंदर पूरा बैटर बना लिया। शायद मैंने पानी थोड़ा सा ऐड करा था, मुझे ज़रूरत पड़ी थी पानी की। अब मैं इसके अंदर सारी चिकन इसी तरह 1 बाय 1 डिप करती रहूँगी। इसको डिप करने के बाद मैं रख दूँगी और ये हमारी सारी चिकन डिप हो गई। अच्छा, हम जितना फिर जो बैटर बच जाता है ना तो हम उसको फेंकते नहीं हैं, फिर उसको ऊपर से डाल देते हैं चिकन के अंदर ताकि और अच्छी तरह वो मिक्स हो जाए। अब ये मैंने जी ब्रोस्ट तलना स्टार्ट कर दिया है। आप लोगों की जो फरमाइशी है, बहुत न्यू लोग हैं जो हमें बहुत अप्रिशिएट कर रहे हैं। मुझे बहुत खुशी हो रही है, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होती है जब भी किसी का ऐसे मैसेज आता है कि आप बहुत अच्छा एफ़र्ट कर रहे हो, अच्छी है रेसिपी थी, देख के अच्छा लगा। ये सब बातें पढ़कर बहुत खुशी होती है। असल में हम लोग वाक़ई बहुत बिज़ी होते हैं कि सही तरह जवाब भी नहीं दे पाते हैं। बस ये रेसिपीज़ भी हम बना रहे होते हैं। एक तो थोड़ी हमारे यहाँ शादी भी चल रही है, अब हम आपको उसके भी व्लॉग्स दिखाएँगे, तो हम उसकी तैयारी में ही मसरूफ़ होते हैं और फिर ये भी करते हैं। इंशाल्लाह फिर आगे से रूटीन सेट हो जाएगी तो बाकी चीज़ें भी और अच्छी हो जाएंगी और ज़्यादा से ज़्यादा रेसिपीज़ आएंगी आपके पास। चलिए जी, अब मेरी रेसिपी कंप्लीट हो गई है। ब्रोस्ट बहुत क्रिस्पी बना था, आपके सामने ही है। इंशाल्लाह मिलते हैं अब अगली रेसिपी के साथ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा और ये ब्रोस्ट की रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलें जी, अल्लाह हाफ़िज़।